गाड़ी खड़ी करेंगे, पार्किंग में आ गए। अब चलते हैं, देखते हैं कैसा है वाटरफॉल। गाड़ियाँ तो लगी हैं यहाँ पे ठीक ठाक। चलिए चल के दिखाते हैं। 20 रुपीज़। 20 रुपीज़ का टिकट। लेट्स सी क्या मिलता है। मस्त है यार, है ना? काफ़ी अच्छा बना है। जंगल में आ गए, जंगल और वाटरफॉल एक साथ हो गया। कितना मजा था हम लोगों ने वहाँ। क्या नाम है जगह का, नाम क्या था यार जहाँ हम लोग गए थे नैनीताल के बाद? अरे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। जंगल का मज़ा तो वहाँ भी नहीं ले पाए थे हम, जितना यहाँ पे आ रहा है। फुल जंगल फील दे रहा है एकदम, अनएक्सपेक्टेड। मुझे लगा था ऐसे ही रहेगा, याद है हम तो स्किप भी कर रहे थे। पानी की आवाज़ से मजा आ रहा है। आवाज़ सुन के ही मजा आ रहा है कि क्या सीन होगा। सामने होटल भी है, यहीं पर फुल व्यू मिलता रहेगा। बहुत नीचे है क्या यहाँ से? नहीं, यहाँ से ज़्यादा नहीं है। देन अगर आप लेफ्ट जाएंगे तो पानी में आप उतर सकते हैं। ओके। और राइट जाएंगे तो आपको ओनली व्यू दिखेगा। मतलब वाटरफॉल है? हाँ हाँ, बस ये देखिए आवाज़ भी आ रही है। थैंक यू। जाने के टाइम मज़ा आ रहा है, पर आने के टाइम पता चलेगा। चलना पड़ेगा। मस्त है। लेफ्ट, ये राइट साइड है और ये बोर्ड है धबधबा, और ये दो 51 750 मीटर अवे मेन वाटरफॉल। इसका मतलब पानी बहुत आता है यहाँ पे, क्योंकि कपड़े टंगे हैं, गंदगी टंगी है पेड़ों पे। इसका मतलब इसका लेवल बढ़ता है। क्या जगह है जाने के लिए, है? सही है ना? कैसा है? यहाँ शायद आवाज़ भी नहीं आ रही होगी। काफी ज़्यादा ठंडा है, तो लग रहा है स्वेटर पहन के सबसे अच्छा है तो छोटी सी रिवर क्रॉसिंग, वाटर क्रॉसिंग, जो भी बोलो। यार फोल्ड करना पड़ेगा। बराबर पहन के आए हम लोग, पानी वाले। हाँ
कैसा लगा? ये बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा, मतलब मेरा मन यहाँ से नहीं हो रहा है कि मैं यहाँ से जाऊँ। जाने का मन नहीं कर रहा है? इतना सुकून मिल रहा है ना, ये जो आवाज़ आ रही है, बहुत सुकून मिल रहा है, जो हमें हमेशा चाहिए होता है। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा ना बहुत ज़्यादा, पहले ही पॉइंट पे। बहुत ज़्यादा। इसी को क्या बोलते हैं? लिंगमाला वाटरफॉल। हाँ। चलो अब यहाँ से चलते हैं।